आखिरकार एक दूसरे को देखते ही उबासी या फिर जमाही क्यों आने लगती है। 99.99% लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे, लेकिन आज जान लो ये बीमारी है या फिर कुछ और। तो देखो, जब हम किसी सामने वाले को उबासी लेते देखते हैं तो चाहे वो सामने से हो या फिर किसी स्क्रीन पे, तभी मेरे दिमाग में पाए जाने वाले खतरनाक सीसीटीवी कैमरा चालू हो जाता है, जिसे मिरर न्यूरॉन कहते हैं। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि किसी सामने वाले का नकल करने के लिए पूरे तरह से एक्टिव हो जाता है। इतना ही नहीं, जिस पोज में सामने वाले को उबासी करते देखोगे, उसी पोज में तुम भी करने को पूरे के पूरे बेकाबू हो जाओगे। और ये खतरनाक मिरर न्यूरॉन दिमाग के 4 हिस्से में पाए जाते हैं, जो कि है प्रीमोटर, इन्फीरियर फ्रंटल गायरस, पैराइटल लोब और सुपीरियर टेम्पोरल सल्कस। बस ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।